अच्छा ही हुआ जो मैं ना हो सकी तेरी, कि अच्छा ही हुआ जो मैं ना हो सकी तेरी, क्योंकि तुझे तो कदर ही नहीं थी मेरी। सही कहा ना। कुछ लोग हमेशा हंसते रहते हैं क्योंकि उन्हें पता है उनका दर्द समझने वाला कोई नहीं है। दिल पत्थर हो गया है जो कट गया। एक बात बोलूं, जो आपकी खुशी में अपना दर्द भूल जाए, उस इंसान से ज्यादा प्यार आपको कोई नहीं कर सकता। मैनू पहली